इस सूखी खांसी की समस्या के लिए आज मैं आप लोगों के साथ 5 औषधियों का मिश्रण बताने जा रहा हूं, जिसका सेवन करके आप अपनी सूखी खांसी की समस्या से त्वरित छुटकारा पा सकते हैं। इन 5 औषधियों में पहली औषधि है एकोनाइट 30, दूसरी औषधि है स्पॉन्जिया 30, तीसरी औषधि है एंटिमटाट 30, चौथी औषधि है ब्रायोनिया 30 एवं पांचवी औषधि है हीपर सल्फर 30। इन पांचों औषधियों को आपको समान मात्रा में मिला लेना है। खांसी जब उग्र हो, सूखी खांसी हो, सीने में दर्द हो, ऐसी परिस्थिति में इस औषधि का सेवन करने से बहुत ज्यादा लाभ मिलता है। जब खांसी उग्र अवस्था में हो तो पहले दिन आप 1-1 घंटे पे 2 बूंद की मात्रा का सेवन दिन भर करें।